ये पतझड़ की शुरुआत थी। जंगल की हवा में हल्की ठंड घुल चुकी थी। एक ऊंचे पीपल के पेड़ पर टुनी चिड़िया अपने 2 बच्चों के साथ रहती थी। इस बार सर्दी लंबी होगी, मुझे अभी से घर मजबूत करना होगा। माँ, रोज रोज इतना काम क्यों? आज तो मौसम बिल्कुल ठीक है। बेटा, जो आज की मेहनत टालता है वो कल पछताता है। पास की डाल पर बैठे थे कालू कौआ और उसकी पत्नी गोरी कौवी। अरे गोरी, देखो इसे, ऐसे काम कर रही है जैसे आज ही बर्फ गिरने वाली हो। सच में कालू, जिंदगी जीने का मजा ही नहीं है इसे। हम तो जब सर्दी आएगी तब देख लेंगे। टुनी चुप रही। वो जानती थी वक्त खुद सब सिखाएगा। 3 दिन बाद आसमान काला पड़ गया। तेज हवा और बर्फीली बारिश शुरू हो गई। कालू, हमारे घोंसले में पानी भर रहा है। मेरे पंख जम रहे हैं, सारा दाना भीग गया। अब क्या करेंगे? मदद की तलाश में वे जंगल में भटकने लगे। मिट्ठू भाई, दरवाज़ा खोलो, हम बहुत मुसीबत में हैं। माफ़ करना कालू, मेरा घर बहुत छोटा है, मैं मदद नहीं कर सकता। अब उनके पास आखिरी सहारा बचा था। टुनी बहन, हमें माफ़ कर दो, हमने तुम्हारा मजाक उड़ाया था। अंदर आ जाओ, ठंड किसी का भेदभाव नहीं करती। माँ, इनके पास तो खाने को भी कुछ नहीं बचा। तू क्या हुआ बेटा? आज इन्हें ज्यादा ज़रूरत है। घोंसले की गर्माहट पाकर गोरी की आंखों से आंसू बह निकले। टुनी, हम बहुत गलत थे, तुम सच में बहुत अच्छी हो। गलती वही होती है जो इंसान को बेहतर बना दे। कुछ दिनों बाद जंगल में खबर फैल गई, झील के पास एक जादुई मछली आई है जिसके आंसू मोती बनते हैं। अगर एक भी मोती मिल जाए तो सारी जिंदगी आराम से कट जाएगी। कालू, लालच इंसान को अंधा कर देता है। दुख से निकला मोती कभी सुख नहीं देता। लेकिन कालू नहीं माना। रात को वो झील की तरफ उड़ गया। बस एक मोती। अचानक झील की गहराई ने उसे खींच लिया। कालू फिर कभी वापस नहीं आया। काश मैंने समय रहते मेहनत और सच्चाई को चुना होता। टुनी चिड़िया ने अपने बच्चों को पास बुलाया। याद रखना बच्चों, मेहनत हमें सुरक्षित रखती है और दया हमें इंसान बनाती है। हम कभी आलस नहीं करेंगे माँ। ये कहानी हमें सिखाती है, जो समय रहते मेहनत करता है वो तूफान में भी सुरक्षित रहता है, और जो लालच में पड़ जाता है वो अपने ही कर्मों में डूब जाता है। बहुत दूर हरे भरे जंगलों और ऊंचे ऊंचे पेड़ों के बीच एक प्यारी सी रानो चिड़िया रहती थी। उसकी पूरी दुनिया था उसका नन्हा सा बच्चा गोलू। गोलू छोटा जरूर था, लेकिन बहुत चंचल, जिज्ञासु और सपनों से भरा हुआ। हर सुबह रानो चिड़िया गोलू को समझाती, बेटा गोलू, ज्यादा दूर मत जाना, जंगल में अजनबी चीजों से सावधान रहना। गोलू हंसकर कहता, हाँ माँ, मैं बस थोड़ा सा खेल कर आऊंगा। एक दिन मौसम बहुत सुहावना था। हल्की हवा चल रही थी, फूलों की खुशबू फैली थी। गोलू अपने दोस्तों के साथ खेलते खेलते जंगल के उस हिस्से में पहुंच गया जहां वो पहले कभी नहीं गया था। दोस्त थक कर वापस लौट गए, लेकिन गोलू का मन नहीं भरा। अचानक उसकी नजर जमीन पर पड़ी एक पुरानी चमकती हुई चीज पर गई। वो था एक जादुई चिराग, धूल से भरा लेकिन फिर भी अजीब तरह से चमकता हुआ। गोलू ने सोचा, ये क्या है, कोई खिलौना तो नहीं? उसने जैसे ही चिराग को अपने पंख से रगड़ा, धुआं उठा, पूरा जंगल कांप गया और फिर एक गहरी आवाज गूंजी, मैं हूं इस चिराग का जिन्न, जो मांगेगा मैं पूरा करूंगा, लेकिन सोच समझ कर। गोलू डर भी गया और खुश भी। उसने तुरंत सोचा, काश मैं सबसे ताकतवर बन जाऊं। गोलू के पंख बड़े और मजबूत हो गए, वो बहुत तेज उड़ने लगा। फिर उसने सोचा, अब मैं ढेर सारा खाना मांगता हूँ। चारों ओर फल, दाने, मिठाइयाँ भर गईं। गोलू बहुत खुश हुआ, लेकिन उसी खुशी में उसे अपनी माँ रानो चिड़िया याद ही नहीं रही। इधर रानो चिड़िया का दिल घबराने लगा। सूरज ढलने लगा, लेकिन गोलू वापस नहीं आया। मेरा बच्चा कहाँ होगा? वो उसे ढूंढते ढूंढते जंगल में निकल पड़ी। अचानक उसने देखा, गोलू अजीब तरह से उड़ रहा था। उसके पास ढेर सारा खाना था और सामने धुआं सा फैल रहा था। रानो चिड़िया चौंक गई। गोलू, ये सब क्या है? गोलू ने सब बता दिया, चिराग, जिन्न और इच्छाएं। रानो चिड़िया ने प्यार से कहा, बेटा, जादू और लालच हमेशा अच्छा नहीं होता। आखिरी इच्छा बहुत सोच समझ कर मांगना। लेकिन गोलू अब लालच में आ चुका था। उसने जिन से कहा, मुझे जंगल का राजा बना दो। जिन की आवाज गंभीर हो गई,
ये आखिरी इच्छा है, सोच लो। लेकिन गोलू नहीं रुका। जैसे ही इच्छा पूरी हुई, जंगल के सारे जानवर गोलू से डरने लगे। कोई उसके पास नहीं आया, कोई उससे बात नहीं करता। राजा बनकर भी गोलू अकेला हो गया। उसे एहसास हुआ, माँ के बिना, दोस्तों के बिना ये सब बेकार है। उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे। रानो चिड़िया ने गोलू को अपने पंखों में समेट लिया। गोलू रोते हुए बोला, माँ, मुझसे गलती हो गई, मुझे राजा नहीं बस आपका प्यार चाहिए। चिराग अपने आप जमीन पर गिर गया। जिन बोला, जिसने प्यार और संतोष सीख लिया उसे किसी जादू की जरूरत नहीं। धुआं छट गया, चिराग मिट्टी बन गया। गोलू फिर से साधारण चिड़िया बन गया, लेकिन अब वो समझदार था। रानो चिड़िया मुस्कुराई, बेटा, असली दौलत है माँ का प्यार और असली ताकत है सही सोच। दोनों साथ उड़ गए सूरज की सुनहरी रोशनी में।